जय जय शिव महादेव पर सुविचार सभी भक्तों को नमो शिवाय। जय भोलेनाथ की। आज हम महादेव पर सुविचार। मेरी हर कामना का आधार है शिव, मेरी हर नदी की नाव है शिव, मेरी हर सांस का मालिक है शिव। नम शिवाय आदियोगी शिव ज्ञान की रीढ़ हैं, शिव ही मेरे आध्यात्मिकता का स्रोत हैं, शिव इस सृष्टि के संहारक हैं। बुरी शक्तियों का नाश करते हैं शिव, सब भ्रम तोड़कर नया रूप देते हैं शिव। जब जब किसी ने मुझे सताया है, अखिलेश्वर ने उसको भगाया है। शिव ज्ञान का स्रोत हैं, शिव मुक्ति का स्रोत हैं, शिव सर्व शक्ति का स्रोत हैं। सबसे बड़ा अस्तित्व मेरे शिव का है। शिव शून्य है, शिव हर चीज का आधार है। कोई फर्क नहीं पड़ता जब जीवन का सब भार तुम्हारे चरणों में सौंप दिया। जय महाकाल। शिव मात्र आसमान के देवता नहीं हैं, शिव की हमारे बीच एक जीवंत उपस्थिति है। मैं महसूस कर रहा हूँ शिव को चारों ओर। जैसे जैसे ध्यान कर रहा हूँ वैसे वैसे शून्य हो रहा हूँ। शिवलिंग असीम शून्यता का मार्ग है, शून्यता का मार्ग ही शिव है। सृष्टि का सबसे बड़ा आयाम शिव है। मेरी हर खुशी का अवतार शिव है। मुझे किसी और के सामने झुकने की जरूरत नहीं है, मैं केवल शिव के सामने झुकता हूँ। इसलिए शिव मुझसे प्रसन्न है। मैं इस संसार में होते हुए भी अछूता हूँ, जो भी हूँ भोलेनाथ का भक्त हूँ। तुम जिसको समझ रहे हो शिव वह नहीं है। शिव ना दिव्य है ना ही भगवान है, शिव वह है जो वह नहीं है। शून्य अखिलेश्वर। सब कुछ शून्य से ही उत्पन्न हुआ है, सब कुछ शून्य में ही वापस चला जाता है। शिव ही सृष्टि का स्रोत है, शिव ही शून्य है। शिव एक असीम संभावना है, शिव ही असीमता का बीज है। जब जब अत्याचार बढ़ता है, डमरू चलती हैं, बुराई पिटती है, बुद्धिमानी जागती है, मेरे हर संकट को हर लेता है महादेव। इसलिए मैं जप लेता हूँ हर हर महादेव। शिव महान है, शिव सर्वशक्तिमान है। बिना मुसीबत के शिव को भज लेता हूँ, कुछ नहीं मांगता, शांति से बैठता हूँ। समर्पण ये जीवन शिव को जो भी देता है उसको ग्रहण कर लेता हूँ। भोले का दरबार मेरे लिए सदाबहार। मेरे कर्म वचन सभी भोलेनाथ की देन है। महादेव ने मुझे वो काम सिखाए जो मेरे लिए और सभी के लिए अच्छे हैं। मैंने खुद को नियंत्रित करने के लिए भोले का जप किया। जय भोलेनाथ। अग्नि उसका मस्तक है, सूर्य चंद्र उसकी आंखें, आकाश उसके कान हैं, वेद उसकी वाणी, वायु उसकी श्वास हैं और जगत उसका हृदय। महादेव संपूर्ण सृष्टि में समाये हैं। जय भोलेनाथ। हम महादेव के चरणों की धूल हैं, उन्हीं के चरणों से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है। शिव सभी प्राणियों के आंतरिक स्व हैं, शिव प्रभुओं के प्रभु हैं, शिव सब कुछ हैं। जय अंबिकानाथ। जिसके अंदर सभी द्वैत विलीन हो जाते हैं। शिव परम अमर है, वह एक नहीं अनेक हैं। शिव ने मुझे पूरी तरह से स्वीकार किया, मुझे शक्ति दी और जीने के काबिल बनाया। ब्रह्मांड का पूर्ण सार है शिव, मृत्युहीन परिवर्तनीय कालातीत हैं शिव। भगवान शिव दिव्यता का बीज हैं। नम शिवाय उसको अंकुरित करने की कला है। त्रिनेत्र से ही पृथ्वी का संतुलन संभव है। भोले की भक्ति ने मेरे तीसरे नेत्र को खोल दिया है। मैं शिव हूँ और शक्ति भी, मैं पुरुष भी हूँ और महिला भी, मैं अंधेरा भी हूँ और उजाला भी, मैं मांस भी हूँ और भावना भी। वह कुछ भी नहीं है जहाँ मैं नहीं चल सकता। मैं एक क्षण में पूरे अनंत काल तक चल सकता हूँ। जो उसका जप सुनता है, जो उस पर विश्वास करता है, वही अखिलेश्वर का सच्चा भक्त है। जय भोलेनाथ। जिसने महादेव पर भरोसा कर लिया और जो नियमित उसका जप करता है, महादेव उसका कल्याण करते हैं। नम शिवाय। शिव की शक्ति अविभाज्य है, शिव त्रिनेत्र हैं, शिव सर्वव्यापी हैं। निर्माण और विनाश आपस में जुड़ा हुआ है। एक जन्म लेता है तो दूसरा मर जाता है, इनके बीच जीवन की यात्रा है। महादेव की शरण में इस जीवन को सार्थक बनाए। जीवन की तुलना में कुछ भी अधिक महत्वपूर्ण नहीं है। अमूल्य उपहार के लिए महादेव को धन्यवाद। जय भोलेनाथ। तुम्हारी किस्मत तुम खुद ही बनाते हो। मैंने कभी तुम्हारा नियंत्रण नहीं करता, लेकिन जब तुम बुरे कर्म करते हो तो मैं तुम्हारा सहार जरूर करता हूँ। मैं शांत हूँ क्योंकि
मुझमें शिव समा रहे हैं। आप निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हो, लेकिन उसके परिणामों से मुक्त नहीं। नमः शिवाय। मैं शिव के पथ पर चलता हूँ, मैं शिव की आराधना करता हूँ, इसलिए शिव मेरे पक्ष में खड़े हैं। मेरे सब रुके काम चलने शुरू हो गए, कुछ पराये भी अपने बनने शुरू हो गए। धन्य हैं अखिलेश्वर महादेव। मेरे बुरे कर्मों के भी अच्छे फल शुरू हो गए। शिव मेरी धारणा है, शिव आध्यात्मिकता का मार्ग है, शिव तत्व ही मेरा सब कुछ है। जय भोलेनाथ। ये दुनिया मुझे परेशानी में धकेलती है बार बार, लेकिन महादेव आते मुझे बचाने हर बार। इस दुनिया में शिव से बाहर कुछ भी नहीं है। शिव बहुत जटिल हैं और इनका सार पूर्ण है जानने, और मुक्ति का प्रथम स्रोत आदियोगी शिव ही हैं। इंसान को अपने कर्मों पर पूरा विश्वास है तो महादेव उस पर असीम कृपा बरसाते हैं। नंदी को शिव से कोई उम्मीद नहीं है, उसको केवल शिव के आने का इंतजार है। यही गुण ग्रहणशीलता का सार है। मैंने महादेव की शरण को ग्रहण किया है, अब मेरे लिए कुछ भी भयानक नहीं है। जीवन को बदलने के लिए आदियोगी एक संभावना है। जब शिव का त्रिनेत्र खुला तो सब कुछ जला दिया। यह आग बताती है कि महादेव ने अपने भीतर से सब कुछ जला दिया। जिसने अपने मन को नियंत्रित कर लिया वह सब कुछ नियंत्रित करने में सक्षम है। शिव के मार्ग पर चलो, शिव पर भरोसा करो, शिव हमेशा आपके पक्ष में रहेंगे। जीवन के हर अगले कदम में एक नया प्राणी बने, यही शिव मार्ग है। आदियोगी एक शक्ति है, यह विश्वास को सत्य में बदलती है। आदियोगी में मानव चेतना को विकसित करने के हर तरीके के आयाम हैं, जो सभी समय के लिए लागू होते हैं। जो उस पर विश्वास करता है वह कभी नहीं रुकता है। नमः शिवाय। एक चीज आप महादेव से सीखिए, जरूरतमंदों की मदद किया कीजिए। यदि खुद को बदलना चाहते हैं तो शिव एक उपकरण है। अच्छाई, बुराई, सुंदर और बदसूरत सब महादेव का ही हिस्सा है। जब आप महादेव की शरण ग्रहण करेंगे तो आप बुराई और बदसूरत का भी सम्मान करेंगे। या तो इस शरीर को शव यानी लाश बना सकते हैं, या इस शरीर को शिव यानी परम बना सकते हैं। भौतिक प्रकृति के नियमों को तोड़ना ही आध्यात्मिकता है। जिसको कोई अंदाजा नहीं होता उनके लिए चारों ओर अंधेरा ही होता। मुझे शिव की शक्तियों का अंदाजा है। मेरे लिए शिव प्रकाश हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता कि जीवन की परिस्थिति क्या है, शिव हमेशा साथ रहते हैं। छोटी छोटी समस्याओं का नहीं, मुक्ति का समाधान है। शिव नशे का आनंद लेने के लिए सतर्क रहना पड़ता है। शिव एक महान योगी हैं, जो हर वक्त नशे में रहते हुए भी सतर्क रहते हैं। इस विशाल शून्य की गोद में सृष्टि समाई हुई है। शून्य ही शिव है, जिसका कोई वंश नहीं है, जिसका कोई उद्वारक नहीं है, जिसका कोई दोहराव नहीं है। वह शिव है जिसका कोई अंत नहीं है। सृष्टि की हर चीज शून्य से आती है और शून्य में वापस मिल जाती है। शून्य सृष्टि का स्रोत है। शून्य ही शिव है, जिसका मन किसी भी तरफ झुका हुआ नहीं है। वह ही शिव है। शिव को पाना है तो मन, वाणी, इंद्रियों को पवित्र बनाओ। एक दयालु हृदय शिव का निवास है। मन ही मंदिर है। जय महादेव। जय हो। हृदय में बेस भोलेनाथ की समर्पण है। मेरा तुझे स्वीकार करो। ना साधु बनने की जरूरत है, ना वैरागी बनने की जरूरत है। अगर सच्चा प्रेम हो भोलेनाथ से तो ऐसे ही सारे बंधन टूट जाएंगे। जब जब आया हूँ तेरे द्वार कुछ न कुछ मुझे जरूर मिला है। शिव तेरी ज्योति से प्रकाश बढ़ता है। शिव की भक्ति से मेरा मन बदल गया। मेरे अच्छे कर्म ही मेरा धर्म बन गया। अकेले महादेव जो भस्म से नहाते हैं, इसीलिए वे महाकाल कहलाते हैं। ऐसा इंसान शिव का सच्चा भक्त बन जाता है। जो हर इंसान में शिव का प्रतिबिंब देखता है, शिव ही एकमात्र मेरा सहारा है। चारों ओर उसका ही नजारा है। शिव से मेरी एक ही है विनती, मेरी भी हो खास भक्तों में गिनती। मेरी जीत का कभी हार से सामना नहीं होता है, क्योंकि मेरी मुसीबतों का महाकाल से सामना होता है। कभी इच्छा नहीं हुई कुछ मांगने की, बिना मांगे ही महादेव ने सब कुछ दिया है। शिव में आस्था है, शिव में ही विश्वास है, शिव में ही शक्ति है, शिव में ही भक्ति है, शिव से ही शुरुआत है,
शिव से ही अंत, उसके ऊपर लिखने से क्या फायदा जिसकी कोई परिभाषा ही नहीं हो। शिव अनंत हैं, इस प्रकृति से कोई शियाकत मत रखो। शिव सब कुछ देगा, बस सही वक्त पर पुकार करते रहना। विश्वास को हमेशा सच्चा रखो, जिसमें शिव निवास कर सके। महाकाल की भक्ति में चूर रहता हूँ, जरा मतलबी दुनिया से दूर रहता हूँ। भक्ति सच्ची हो सकती है, बस नीति हमेशा अच्छी रखना। हर इंसान के मन में शिव हैं, तो मंदिरों में ढूंढने की कहाँ जरूरत है। जीवन में खुशियाँ भी मिलेगी और दुनिया में स्थान भी मिलेगा। जीवन की खुशियों को शिव से जोड़ दीजिए, दुनिया से मोह का नाता तोड़ दीजिए। अगर तुम धागा हो तो शिव मोती हैं, धागे की तान तुम्हारी अकड़ है। जितनी तान खींचोगे उतनी जल्दी टूटोगे। सुंदरता ही पवित्रता नहीं होती, मेरे महाकाल को ही देख लो, भस्म में रमे रहते हैं लेकिन पवित्र हैं। शुरुआत वहाँ से होती है जहाँ से आपका उद्भव हुआ है। आप शिव के अंश हैं, लेकिन शिव किसी और के अंश नहीं हैं।